अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो क्या हाल चाल है मेरे सब बहन भाइयों का। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने के वाले हैं कि खांसी के लिए कौन से सिरप बेस्ट हैं। मैं आपको आज 5 ऐसे शरबत के बारे में बताऊंगा जो आप लेंगे तो इंशाल्लाह आपकी खुशक खांसी और बलगनी खांसी ठीक हो जाएगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आप तक ईज़िली पहुँच सके। जब भी आपने ये मेडिसिन लेनी है, कोई भी मेडिसिन आप लेते हैं तो डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक ही उसको इस्तेमाल किया करें। अगर आप भी खांसी का शिकार हैं, आप कोई बलगमी खांसी है, खुशक खांसी है, तो आपने टेंशन नहीं लेनी, ये आपने वीडियो एंड तक वॉच कर लेनी है। नंबर 1 पे आता है पल्मोनल सिरप। ये एक बेहतरीन शरबत है खांसी के लिए। नंबर 2 पे कॉम्बिनल ई सिरप है। ये भी आप इस्तेमाल करवा सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एसी फिल सिरप 120 ml के अंदर इस्तेमाल करें। 2 चम्मच सुबह, 2 दिन को और 2 रात को। लेकिन आपने जो ये सिरप है, अगर आप पानी में फिल करके पिएंगे तो इसका इफेक्ट ज़्यादा है। गर्म आपने पानी कर लेना है, नीम गर्म, उसके अंदर 2 इसके स्पून डाल लेने हैं आपने और आपने ऐसे हिला के पी लेना है। नंबर 4 पे आता है हाइड्रोलिन सिरप। ये भी एक मोस्ट इकनॉमिक और एक अच्छा शरबत है। 175 रुपये इसकी रिटेल है। ये भी आपको करीबी हर मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। ये भी खुशक खांसी, बलगमी खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन शरबत है। नंबर 5 पे आता है रेल्टस सिरप। ये भी आप इस्तेमाल करवा सकते हैं खांसी के लिए, खुशक खांसी, बलगमी खांसी के लिए बहुत ही मुफीद ये सिरप है। तो ये 5 ऐसे शरबत हैं जो आप खांसी के मसले मसाइल के लिए आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। आपको ये करीबी हर मेडिकल स्टोर से इजीली मिल जाएंगी। इनकी जो प्राइस है वो तकरीबन 150 से लेके 180 रुपये तक आपको मिल जाएंगे। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। इतनी देर के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। और किसी भी किस्म की मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए मुझे कमेंट भी कर सकते हैं और मेरा चैनल विज़िट भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। इतनी देर के अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वाचिंग।